नमस्कार, अनबॉक्सिंग इन हिंदी में आपका स्वागत है। आज जब वो आपके लिए लेकर के आए हैं हम लोग कार के लिए एक डैशबोर्ड क्लॉक, या फिर जब वो इसको हम लोग जब वो बोल सकते हैं एक ऐसी लाइट वाली क्लॉक जो कि जब वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। डिजिटल क्लॉक हमने जो इसको ऑर्डर किया है पेटीएम से। आपको जो इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जहां पर भी जो आप परचेज़ करना चाहें। 2-3 जो आपको लिंक में जो प्रोवाइड कर दूंगा इसको परचेज़ करने के। ये जो वो हमें लगभग 100 से 150 रुपये से लेकर के 150-200 रुपये में जो वो मिल जाती है। हमें जो मिली है ये 109 रुपये में शिपिंग चार्ज जो है एक्स्ट्रा है इसके अंदर। तो अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले फटाफट। पैकेजिंग जो वो काफ़ी अच्छी है, तो आपके सामने जब वो अनबॉक्स कर देते हैं इसको फटाफट से। ये लीजिए, बिल्कुल हमने जो है इसकी पहली पैकेजिंग को अनबॉक्स किया। यहाँ पर जो वो क्लॉक्स का पैकिंग जो वो काफ़ी छोटा जो है वो आपको देखने को मिलेगा। कुछ इस तरह का जो वो है ये पैकिंग। यहाँ पर जो वो आपको इसके अंदर जो वो सबसे पहले ऊपर की तरफ जो सिर्फ रैप लगाया गया है कागज़ का, तो नॉर्मल रैप है। इसको जब हम लोग रैप को ओपन कर देते हैं, आपको जो वो ये यहाँ पर जो कोई बबल रैप नहीं है, सीधा पेपर जो वो यूज़ किया गया है। यहाँ पर जो वो हमारी क्लॉक का जो वो हमें देखने को मिल जाता है बॉक्स। कुछ इस तरह का जो वो बॉक्स मिल जाएगा आपको। और ये जो वो डैशबोर्ड की क्लॉक है, इसको आप चाहें तो बाइक के अंदर भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो गाड़ी में भी जो लगा सकते हैं। कोई दिक्कत जो आपको नहीं है। क्वार्ट्ज क्लॉक है, सेल इसके अंदर डलते हैं। और यहाँ पर जो वो काफ़ी अच्छा इसका स्टैंड जो है वो बताया गया है। इसकी क्वालिटी स्टैंड की जो वो काफ़ी अच्छी बताई गई है। इसकी कुछ डिस्क्रिप्शन जो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप जो इसको चाहें तो पढ़ना चाहें तो आसानी से जो इसको रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर जो इसका प्राइस जो वो किसी भी तरफ यहाँ पर जो वो नहीं लिखा गया है। तो हम लोग जो इसको फटाफट करते हैं अनबॉक्स। तो यहाँ पर जब वो अनबॉक्स करने के बाद सबसे पहले हमें सामने दिखता है ये सीधा हमारा क्वार्ट्ज क्लॉक है। हम लोग जब इसको ओपन कर लेते हैं, अगर आप इसको कहीं चिपकाना चाहें तो आपको जो यहाँ पर डबल साइडेड टेप भी जो वो साथ में मिल जाती है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाली। और यहाँ पर जो इसके अंदर एक पेपर लगाया गया है जो कि है सेल के ऊपर लगा हुआ है। इसको जो वो निकालने के लिए, यानी कि इसको जैसे ही आप खींच देंगे तो यहाँ पर जो वो ऑन हो जाएगा आपका क्वार्ट्ज क्लॉक। कुछ इस तरह की लुक जो वो आपको देखने को मिल जाती है, जैसा आपको दिख रहा है। ये जो वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी जो वो आपको देखने को मिल जाएगी। शायद इसको जो आप ऊपर की तरफ निकाल भी सकते हैं अगर चाहें तो। ये जो इसका स्टैंड रहेगा और यहाँ पर जो ये आपकी क्लॉक जो वो जैसा दिख रही है, इसके अंदर अलार्म भी जो आप चाहें तो सेट कर सकते हैं। पीछे की तरफ जो वो आपको अलार्म के लिए यहाँ पर जो वो स्पीकर दिया गया है। ये 2017 का मॉडल है, यहाँ पर 2017 जो वो लिखा गया है। और टेस्टेड ओके हैं, बिल्कुल दिखाया गया है। यहाँ पर जो आप सेल डालने के लिए जो वो इसको ओपन कर सकते हैं। तो ओपन जो मैं आपको करके दिखाता हूँ, थोड़ा सा जो इसको पुश एंड पुल वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर जो मिल जाता है आपको। तो मैं जो इसको सबसे पहले तो इसको मैं ओपन करने से पहले मैं जो इसको ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर इसको जो वो ओपन करते हुए, इसको जो वो खोलते हुए, तो इसको जो वो खोल लेते हैं सबसे पहले तो। तो यहाँ पर जैसे इसको आप जब वो खोलते हैं यहाँ से खींचते हुए, और इस तरह से जब वो सीधा सेकंडों में जब वो ऑन हो जाती है आपकी ये क्लॉक। 1 बज करके कुछ सेकंड्स जो वो समय चल पड़ा है। यहाँ पर जो हम लोग इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर जो वो डेट्स वगैरह चेक कर सकते हैं। अलार्म जो वो इस समय 1 बजे का लगा हुआ है। ऑटोमेटिकली आप जो इसको सेटअप और चेंज जो वो कर सकते हैं। यहाँ पर जो वो एम और डे जो वो दिया गया है, यहाँ से जो वो चेंजिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है कौन सा डे है आज। और यहाँ पर जो ए दिया गया है, यानी अलार्म जो वो ऑन है, इसके लिए जानकारी मिलती है। यहाँ पर जो वो स्टॉप वॉच का यूज़ कर सकते हैं आप। अगला ऑप्शन जो वो यहाँ पर आपको अलार्म सेट करने के लिए है, आप अलार्म सेट कर सकते हैं। इस समय जो वो टाइम में बदलाव जो आप करना चाहें तो कर सकते हैं। आपको जो आपके सामने बिल्कुल दिख रहा है, ये इस तरह की चीज़ें जो आप चेंजेस कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं इन दोनों बटन के यूज़ से। यहाँ पर जो वो स्टॉप वॉच ऑन हो जाती है। यहाँ पर जो आप जिस भी चीज़ में, जिस भी फंक्शन में है उसका, जैसे कि आप जो यहाँ पर गए हैं, इस समय ये है टाइम का सेटअप का टाइम ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पर जब आप टाइम को सेट करना चाहें, डेज़ को सेट करना चाहें, तो इनके ज़रिए जो आसानी से आप इनको दबाते हुए सेट जो वो कर सकते हैं, टाइम चेंज कर सकते हैं। और नॉर्मल जो वो वे में आप अलार्म चेक कर सकते हैं इसको सीधा क्लिक करके। तो ये काफ़ी अच्छी जो वो डैशबोर्ड पे लगने वाली जो है वो आपको मिलने वाली है ये क्लॉक। इसका जो वो सेल चेंज करने के लिए आपको सीधा इसको दबाना है और यहाँ से जो इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर सिंगल एक सेल जो वो दिखेगा आपको, इसको जो आप बदल दीजिए, उसके बाद जो चलेगा। लेकिन इसका सेल जो वो पहले जो लाइफ के साथ आता है वो लगभग 1-2 ईयर तक चल जाता है, ऐसे मैंने रिव्यूज़ पढ़े हैं इसके बारे में। तो अभी जो है इसका ये एक जो वो काफ़ी अच्छा आपको जो वो स्टैंड मिल जाएगा। इसको आप जहाँ पर भी जो वो लगा सकते हैं, जिस मर्ज़ी पे चाहें। आप चाहें तो बाइक पे यूज़ कर सकते हैं इसको, और गाड़ी में भी जो वो नॉर्मली यूज़ जो वो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम जो वो नहीं होने वाली है। अभी जो इसको स्टैंड को वापस जो वो इसको अंदर लगा देते हैं, ये लीजिए।
स्टैंड लगाने के बाद कुछ इस तरह से जो वो दिखती है आपके सामने, और आपको जो वो इसकी कुछ थ्रिल जो है वो आपको दिखा देते हैं। अभी आप जो चेकआउट कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा प्यारा सा छोटे से एक क्लॉक का अनबॉक्सिंग। काफ़ी अच्छी लगी हमें, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगती है। 100 रुपीज़ या 200 रुपीज़ को देखते हुए अगर आपको ये अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए, और साथ के साथ जब वो नए हैं आप हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब बटन दबा करके घंटी को दबा लीजिए, और शेयर कीजिएगा अपने सभी गाड़ी वाले दोस्तों के साथ, ताकि वो भी जो ऐसी क्लॉक आसानी से 100 रुपीज़ में खरीद सके। और यहाँ पर जो डबल साइडेड टेप है, आसानी से इसको उतारिए, स्टैंड के नीचे लगाइए, यहाँ पर नीचे की तरफ, और आसानी से जो है इसको कहीं पर भी जो आप इसको स्टैंड कर सकते हैं। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दीजिए। बने रहिए हमारे साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट कर सकते हैं। नई अनबॉक्सिंग्स के लिए सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है।